Subscribe to our channel and press the bell icon so that you never miss an update from Babenama Child Care. नमस्ते, मैं डॉक्टर सुमित्रा आपका हमारे चैनल बेबीनामा चाइल्ड केयर में स्वागत करती हूँ। तो एक मदर ने हमारे व्हाट्सएप ग्रुप्स में क्वेरी पूछा कि मेरा बच्चा रात को दांत किटकिटाता है और बहुत ज़्यादा किटकिटाता है, क्या ये एबनॉर्मल है, क्या इसमें डरने की बात है, क्या मुझे डॉक्टर के पास जाना चाहिए और इसका कारण क्या है और इसका ट्रीटमेंट कैसे कर सकते हैं। तो आज हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे, क्लेंचिंग ऑफ टीथ या टीथ ग्राइंडिंग, जो बच्चों में बहुत कॉमन प्रॉब्लम होती है। तो आज हम जानेंगे इसके कारण, इसके हार्मफुल इफ़ेक्ट और इसका ट्रीटमेंट क्या है। ठीक है, तो ऐसे ही अगर आपके चाइल्ड हेल्थ रिलेटेड क्वेरीज है तो आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करके उसमें पूछ सकते हैं या फिर मुझे कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले जानते हैं कि जो टीथ ग्राइंडिंग होता है, दांत किटकिटाना होता है, उसके कारण क्या क्या होते हैं। तो सबसे पहले जो मोस्ट कॉमन कारण होता है दांत किटकिटाने का, वो होता है कि जो दांत होते हैं वो ऊपर नीचे होते हैं या आड़े टेढ़े होते हैं। तो मल अलाइंड टीथ जो होते हैं उसकी वजह से बच्चे को अनकंफर्टेबल लगता है और वो रात को दांत किटकिटाता है। सेकंड जो कारण होता है वो होता है स्ट्रेस। तो कई बार जो बच्चे होते हैं 3 से 4 साल के बच्चे या 5 साल के बच्चे जो होते हैं वो उनको कई सारे एंजाइटी इश्यूज़ होते हैं, स्ट्रेस होता है। कई बार नई जगह जाने पे या फिर टाउन शिफ्ट करने पे उनको स्ट्रेस हो जाता है, या फिर कई बार पेरेंट्स की जो आपस में इनकम्पैटिबिलिटी होती है उसकी वजह से स्ट्रेस हो जाता है। तो उसकी वजह से बच्चा डरा हुआ होता है और रात को जब सोता है तब वो दांत किटकिटाता है। थर्ड जो कारण है वो होता है विटामिन डी डेफिशिएंसी या फिर कैल्शियम डेफिशिएंसी। ये बहुत कॉमन कारण होता है दांत किटकिटाने का। फोर्थ जो कारण होता है वो कुछ मेडिकल कंडीशंस होती हैं, जैसे सेरेब्रल पैल्सी या हाइपर एक्टिविटी या फिर कुछ बिहेवियरल डिसऑर्डर्स या फिर कुछ मेडिकेशंस होती हैं जो भी दांत के बच्चों में दांत किटकिटाना करवाती हैं। ठीक है, तो सेकंड हमको जानना है कि बच्चे में इसके हार्मफुल इफ़ेक्ट्स क्या होते हैं दांत किटकिटाने के। तो कई बार आपने देखा होगा कि बच्चा जब दांत किटकिटाता है और सुबह सो के उठता है तो वो बोलता है मम्मा सिर में दर्द हो रहा है। तो सबसे मोस्ट कॉमन हार्मफुल इफ़ेक्ट जो होता है बच्चे के सिर में दर्द होता है सुबह सुबह उठ के। ठीक है, तो वो दांत किटकिटाने की वजह से होता है। सेकेंड जो होता है दांत में फ्रैक्चर हो सकता है कभी कभी, या फिर दांत का जो ये ऊपरी हिस्सा होता है, मतलब जो इनेमल जिसको बोलते हैं, वो बिल्कुल ख़राब हो जाता है। ठीक है, थर्ड थिंग बच्चे की जबड़े में दर्द हो सकता है। ठीक है, फोर्थ थिंग कई बार कान में भी दर्द होता है इसकी वजह से। अब पेरेंट्स का सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन होता है कि डॉक्टर साहब इसका ट्रीटमेंट कैसे किया जाए। तो मोस्ट ऑफ द किड्स में ये अपने आप ठीक हो जाता है समय के साथ में जब बच्चे बड़े होते हैं, बट अगर इसका कुछ कारण है तो उसको दूर करना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले जब भी अगर बच्चे को ये प्रॉब्लम होती है तो आप अपने डेंटिस्ट एंड पीडियाट्रिशियन से मिलिए, तो वो आपको कारण समझा देंगे कि इसका कुछ कारण है क्या। अगर कारण नहीं है तो अपने आप ठीक हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहला अगर स्ट्रेस है बच्चे को तो स्ट्रेस आपको दूर भगाना है, जो भी स्ट्रेस का कारण है उसको हटाना है। सेकंड थिंग, जब आप बच्चा रात में सोता है तो उसको कुछ सूदिंग इफेक्ट्स दे सकते हो, जैसे म्यूजिक सुना सकते हो या फिर बुक उसको पढ़ के सुना सकते हो या फिर उसको सोने से पहले नहला सकते हो। वो सूदिंग इफेक्ट होता है, उससे बच्चे को अच्छी नींद आती है। सेकंड, अगर आपके बच्चे को कैल्शियम डेफिशिएंसी या विटामिन डी डेफिशिएंसी है तो उसका सप्लीमेंट्स पीडियाट्रिशियन से पूछ के उसको स्टार्ट करना है। ठीक है, तो ये बाकी जब आप डेंटिस्ट से मिलोगे तो डेंटिस्ट के पास कुछ डिवाइसेस होती है जो दांत में लगा देते हैं और उसके बाद बच्चे का दांत किटकिटाना बंद हो जाता है। तो ये वो आज की वीडियो की जानकारी। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हो इससे रिलेटेड या कोई सी भी रिलेटेड तो आप हमारा ग्रुप ज्वाइन करके उसमें पूछ सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। नमस्ते।